कासिम क्या हुआ है आपको? इधर देखो, फीवर हो गया है। कासिम को फीवर हो गया है और अब्बास को भी फीवर हो गया है ना। इंशाल्लाह पाक ठीक कर देंगे। लास्ट वीक में क्या हुआ था, कासिम की आइस खराब हो गई थी, आई इन्फेक्शन हो गया था और अब कासिम को फीवर हो गया है ना। आप सबसे कहो मेरे लिए सब दुआ करें, मैं ठीक हो जाऊँ। और वो रहने देना, आप ठीक हो गई और रहने देना। आपको भी फीवर था नहीं पहले? हाँ, रहने देना आपको था और रहने देना, ठीक हो गई है। और अभी किसको हो गया? कासिम को और अब्बास को। सीजनल चेंजेस है ना, कफ भी हो रही है ना, कासिम कफ भी है ना। आज भी स्कूल नहीं जा सका कासिम।